तो हेलो वीवर्स, आज मैं एक रिव्यू करने वाला हूँ कीबोर्ड का, जो कि एक इंडियन प्रोडक्ट है। आप देख सकते हैं इसका कलर ब्लैक है, मॉडल KB207s है। आज इसको हम रिव्यू करने वाले हैं आप लोग के सामने। तो स्टार्ट करते हैं। क्या कर दिया, इधर से होगा। आप देख पा रहे होंगे ये एकदम नॉर्मल कीबोर्ड है, बस इसे टाइपिंग के लिए यूज कर सकते हैं, ज़्यादा वो नहीं है। इसका यूएसबी बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन ठीक है, और इसे हम नॉर्मली टाइपिंग के लिए यूज कर सकते हैं, बहुत अच्छा है। केबल भी 2 मीटर की नियरबोट है इसका, जो कि क्वाइट गुड है। आप देख पा रहे होंगे। अब हम इसे चेक भी कर लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे ये कनेक्ट हो गया है। देख पा रहे होंगे इसमें टाइपिंग बहुत अच्छे से हो जा रहा है, तो नॉर्मली पर्पज़ के लिए यूज कर सकते हैं। आप देख पा रहे होंगे इसे जनरल पर्पज़ के लिए बहुत अच्छा है, आप इसे ले सकते हैं, और एक इंडियन प्रोडक्ट है। तो थैंक यू। आप यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू।